आर्यन केल्विन का नमवा लेने से क्या हो जाएगा? नामोवाल ले लेंगे ना तो वीडियो वायरल हो जाएगा। हमको लग रहा है आर्यन केल्विन का नाम लेने से कुछ नहीं होगा। एक डायलॉग बता रही वायरल होगा। आर्यन केल्विन का नाम लेने से ये क्या कंटेंट है? ये 50 मिलियन पार का कंटेंट है। आर्यन केल्विन का नमवा लेने से मेरा 50 के फॉलोअर्स होगा। नामोवाल ले लेंगे ना तो काफे लगेगा। मेरा 50 के फॉलोअर्स हो गया तो देखे आर्यन भैया से मिलने का सपना। सब लड़का गया ना अपना।